साउंड इफेक्ट सर्च करके थक गए हो पर सही साउंड इफेक्ट मिल नहीं रहा। मैं अपनी वीडियो के लिए साउंड इफेक्ट बनाता हूं और आप लोग भी इस वेबसाइट से एक ही क्लिक में साउंड इफेक्ट बना सकते हैं। वेबसाइट के बारे में जानने से पहले आप लोग हमारे वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अपने क्रोम में इस वेबसाइट को सर्च करना है, मेक ए साउंड फॉर फ्री पर क्लिक करना है और अपनी किसी भी जीमेल आईडी से लॉगिन कर लेना है। इसके बाद प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है। अब आपको जो भी साउंड इफेक्ट चाहिए वो लिख देना है। बस आपका साउंड इफेक्ट बनकर तैयार है। आप लोग इसे डाउनलोड करके अपनी वीडियो में यूज कर सकते हैं।